साथियों नमस्कार। मैं राशिद अंसारी धौराहा से बिलोंग करता हूं। मैं एक्चुअली पीएस वेलनेस प्राइवेट लिमिटेड में काम करता हूं और हमारी संस्था के कुछ प्रोडक्टों के द्वारा लहबड़ी गांव में बहुत अच्छा रिजल्ट आया है। ये हमारे सर हैं। सर आपका क्या नाम है? राम सेवक। राम सेवक नाम है सर का। इनके आपको दिक्कत क्या थी सर? खांसी थी। खांसी थी। कितने दिनों से? 1 महीना से लगा। 1 महीना से। आपने बाहर से दवा भी करवाई होगी? बाहर से करवाया दवा। लगभग कितने रुपये लगा दिया? लगा दिया लगभग मान चलो 6-7 हज़ार। 6-7 हज़ार लगा दिया, लेकिन राहत नहीं मिली वहाँ से आपको? आपने यही तो लिया है जी। कितने दिन में आपको इससे राहत मिली? 10 दिन में। 10 दिन में। ये हमारी संस्था का कफ दाग प्रोडक्ट है जो स्पेशल खांसी के लिए बनाया गया। सीने में कैसी भी अगर समस्या है इसके द्वारा हम सही कर लेते हैं। सर ने बताया कि इन्होंने इसका 10 दिन इस्तेमाल किया और इनके बहुत भयंकर खांसी थी। काफ़ी इलाज भी करवाया था इन्होंने, लेकिन उससे इनको निजात नहीं मिली। हमारी संस्था के इस प्रोडक्ट के द्वारा, कफ दाग के द्वारा सर को 10 दिन के अंदर पूरा रिजल्ट आ गया 100%। सर आप कैसा महसूस कर रहे हैं? अच्छा हो रहा है। और ये हमारी संस्था का प्रोडक्ट है जो कि बहुत अच्छा काम करता है। कैंसर का रामबाण इलाज है ये, और समय से पहले बूढ़ा नहीं होने देता है व्यक्ति को, प्लस कैल्शियम की मात्रा को ये मेंटेन करता है। और ये जो रिजल्ट आया है हमारे हरि गोपाल सैनी सर के द्वारा आया है, इनके माध्यम से सर आए थे और प्रोडक्ट सर को दिया गया था। सर आप जी सैनी सर आप बताइए। सर आपका नाम क्या है? राम सेवक। कहाँ के रहने वाले हैं? लाहबड़ी। क्या क्या समस्याएं थी? समस्याएं चोट की थी, जो है ऐसे फट गए थे, वो भी समस्या। दर्द भी हाथन गोड़ में, पैर में, शरीर में पूरी। खांसी भी कंट्रोल हो गई जो है बढ़िया। ये भी दर्द जो है तो थोड़ी रहती है। अब आपको जल्दी तो आराम है। आराम भी है। तो आप लोगों को क्या संदेश देना चाहते हैं? आप लोगों को क्या संदेश देना चाहते हैं? लोगों को संदेश देना चाहते हैं कि भाई हमको जो है तो बढ़िया फायदा चल रहा है, तो आप जैसे जो है तो इसमें आइए। बिल्कुल अपनी मर्जी। ये मेरी मर्जी सही हो रही तो आपकी मर्जी सही होगी। यस।